ये लड़की शॉर्ट्स में धागा बांधकर गाड़ी के सीट पर रख देती है और बोलती है, बहन अच्छे से जाना। अब इसकी बहन गाड़ी स्टार्ट करके वहाँ से चली जाती है। इधर ये बड़ी बहन धागा अपने हाथ में लेकर जासूसी करने वाली है। अब ये लड़की स्कूल जाने की बहाना से सोसाइटी में आती है। तभी ये वॉचमैन रोक देता है और पूछता है, अरे ओए मैडम, अंदर कैसे आई? अब ये लड़की जवाब देती है, भैया मैं गेट से अंदर आई, प्लीज मुझे जाने दो, मेरी मामी से मिलना है। अब इसकी बातों में आकर वॉचमैन इसको जाने देता है। इधर इसकी बहन धागे की मदद लेकर इस सोसाइटी तक पहुँच जाती है। तभी वॉचमैन गेट पर रोक देता है और पूछता है, मैडम आप बिना परमिशन के अंदर चली जा रही हो, क्या काम है? अब ये लड़की वॉचमैन से पूछती है, एक स्कूटी से स्कूल के ड्रेस लगाकर एक लड़की आई है, उससे मिलना है, प्लीज भैया मुझे 10 मिनट दे दो। अब ये सिक्योरिटी गेट लगा देता है। जब तक ये लड़की अपने बूढ़े बीएफ से मिलने पहुंच जाती है। अब लड़की के साथ जो देखकर आप भी आंखें खुली के खुली रह जाएगी। उसको देखने से पहले अगर आप इस दुनिया का सबसे बड़ा योद्धा अपने माँ को मानते हो तो अपने माँ के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दोस्त होगा उसे अब ये बड़ी बहन वहाँ पहुँच जाती है और इस बूढ़े के साथ जाने से माना कर देती है और बूढ़े को पुलिस स्टेशन लेकर चली जाती है। ये बूढ़ा मासूम लड़कियों के साथ खेलवाड़ करता है।